हेलो बच्चों, यहाँ पर ट्रीज कितने शानदार लग रहे हैं और यहाँ पर एक कैमल भी है जो ट्रीज खा रहा है। यहाँ पे घास भी खा रहा है वाइट कलर में एनिमल। कितने शानदार कैमल लग रहा है। और यहाँ पर हम ले लेते हैं ये दूसरा वाला। वाह, ये मिनी बस है। वाह, कितनी ब्लू कलर में बस शानदार लग रही है। वाह, नाइस बस। और चलो इसको हम ट्रक के ऊपर रख देते हैं। और ये एनिमल ट्रक है, अंदर एक शेर भी है। वाओ, ये ऑरेंज कलर में शेर भी कितना शानदार लग रहा है। और यहाँ पे ग्रीन कलर के टायर के साथ है। और चलो यहाँ पर हम ले लेते हैं ये जेसीबी। ये भी कितना शानदार जेसीबी लग रहा है। वाह। और चलो यहाँ पर फ्रंट लोडर और बैक लोडर भी है, ये भी कितना शानदार लग रहा है। और चलो ये ट्रक है रेड और ऑरेंज कलर में। वाह, ये मॉन्स्टर कार है। ये भी कितनी शानदार कार लग रही है। वाह, नाइस कार। और चलो यहाँ पर ये मिनी ट्रैक्टर। वाह, कितना शानदार ट्रैक्टर लग रहा है, नाइस ट्रैक्टर। और चलो यहाँ पर है ये फार्म ट्रैक्टर ग्रीन और रेड कलर में। ये भी कितना शानदार लग रहा है। ये दो कैमल से ऑरेंज और ब्लैक कलर में। ये भी कितना शानदार। चलो मुझे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करो, जल्दी से सब्सक्राइब कर दो।